चाचू मजाक कर रहा था चाचू, वो देखो कैमरा लगा हुआ, वो मजाक कर रहा था, मैं आपसे प्रैंक कर रहे थे आप। जॉब मिली है यार, खुशी है खुशी। क्या कर रहा है भाई? जॉब मिली है, जॉब मिल गई मेरे को। ये कौन सी जॉब मिल गई है? जॉब मिल गई थी तो ये तो मार क्यों दो, मैं तो तुम्हारे गया तो मार क्यों दो? अबे पार्टी बजाओ तेरे को, बजाओ। Oh no! मर गया मच्छर मार रहा है। ये कौन सा मच्छर है यार? बंदे का कान तुमने सुन कर दिया। ये कितने सारे मच्छर घूम रहे हैं यहाँ पे। दिन में कौन से मच्छर आ गए? दिन में मच्छर है, मेरे को बोलता समझ आता मच्छर। ये देखो मच्छर मारने की यार क्या हो गया पागल? मच्छर मारा मैंने, 4 मच्छर मार चुका हूँ ये देखो अभी तक। सारे मिली है नहीं, कान में दर्द कर दिया यार तूने। कौन ड्यूटी है ये? मेरे को तनख्वाह मिल रही है, सैलरी मिल रही है। कौन दे रहा है ये ऐसी तनख्वाहें तुम्हें? मेरे को पाक बोर्ड वाले दे रहे हैं। किधर है ये ऑफिस बना? अबे तुमने कान की ऐसी की तेजी बंदा कॉल पे लगा हुआ है, मर गया हो जाएगा ये देखो। मच्छर आइए तू भाई, मच्छर मार रहा है। उधर जाके मारना, यहाँ पे क्या मार रहा है? अरे यार बहुत मेहनत से मिला ये मेरे को, बहुत दिनों के बाद। जा वहाँ मेहनत कर जा। जरा अच्छा बात तो सुनो, नाराज क्यों हो रहो? तो यार ये कैमरा लगा हुआ सामने, वो देखो कैमरा लगा हुआ, हाथ हिला लो। प्रैंक कर रहा था यार, कान की बजा भी। क्या हो गया आपको? क्या हो गया आपको? क्या हो गया? क्या कर रहे हो? जॉब मिली। किस चीज का जॉब मिल गई थी? मच्छर। किस चीज का मच्छर? भाईजान यहाँ पे मच्छर, यहाँ पे मच्छर है, यहाँ पे मच्छर है। आप लोग हमें डरा रहे हो यार, क्या कर रहे हो आप? ऐसे थोड़ी होता है यार। नहीं, यहाँ पे कौन सा मच्छर है भाईजान? क्या हुआ भाईजान? सुनो बात सुनो, क्या हो गया? मजाक कर रहा था, मजाक। किस चीज का मजाक भाईजान? देखो सामने कैमरा लगा है भाईजान, आपने डरा दिया बिल्कुल इतना यार। ऐसा थोड़ी होगा यार। कर रहा था, मजाक कर रहा था। देखो मैंने कैमरा, भाई मोबाइल टूट जाता मेरा। मैंने कैमरा लगाया हुआ वो सामने, वो देखो हाथ हिला दो। अबे यार ये कोई प्रैंक है यार करने के लिए। पार्टी मजाक कर रहा था, कैमरा लगा हुआ सामने, हाथ हिला दो। तुम आए पर नहीं हो यार, वो हाथ हिला दो, वो हाथ हिला दो। सही है, थैंक यू यार।